मेरे पास आज जगवर एक्सअप आया है जिसका कस्टमर का कंप्लेन है कि गाड़ी जब चलाता है तो उसमें पिकअप का प्रॉब्लम हो रहा है और इंजन का साउंड भी चेंज हो गया है। तो ये डायरेक्ट कर लिया हो और गाड़ी का पिकअप कभी कभी छोड़ दे रहा है, तो आवाज़ भी मतलब बहुत अजीब टाइप का लग रहा है। मैं वो दिखाऊंगा आप लोग को भी। तो आइए फिर देखते हैं कि क्या चीज़ का प्रॉब्लम है। तो इग्निशन स्विच ऑन कर दिए हैं, तो आप गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं, फिर दिखा रहे हैं कि प्रॉब्लम क्या हो रहा है। जब गाड़ी चला रहे हैं ना, तो मतलब पिकअप भी छोड़ रहा है कभी कभी। और एक साउंड देखिए, साउंड मतलब जो है ना, साउंड मतलब एक अजीब टाइप का दे, गौर कीजिए। तो गाड़ी को अब जा रहे हैं स्टार्ट करने के लिए, क्योंकि ऐसे तो अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कहाँ पे क्या है नहीं है, यानी पिकअप का भी प्रॉब्लम हो रहा है और मीटर में कोई चीज़ का लाइट भी नहीं बिलिंग कर रहा है। तो वही देखते हैं कि कहाँ पे क्या है। देखने से तो कहीं पे कुछ लग भी नहीं रहा है। तो फिर गाड़ी को पहले स्टार्ट करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं कहीं से कुछ मिल रहा है कि नहीं। एक्सीलेटर दीजिए। रुक जाइए। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए, एक्सीलेटर देने से ना यहाँ पे जैसे एयर जैसे कुछ निकल रहा है, तो वही देखते हैं कि क्या है। एक हाथ में कैमरा है तो लाइट भी है, दोनों दिखाना चाह रहे हैं, कोशिश कर रहा हूँ पूरा दिखाने का। एक्सीलेटर दीजिए। रुकिए। तो ये पाइप देखिए फ्रेंड, जब एक्सीलेटर ज़्यादा दे रहे तो ये पाइप जैसे फैल रहा है। तो यहाँ पे ये जो पाइप है फ्रेंड, ये टर्बो का आपका इंट्रो कूलर में जाता है, तो वो पाइप यहाँ से फट गया। मैं खोल के मैं दिखाऊंगा प्रॉब्लम क्या था और क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि मुझे मेरा ये हाथ में यहाँ पे लग रहा है, ये फटा हुआ है। तो मेरा गाड़ी में जो भी प्रॉब्लम था, मुझे प्रॉब्लम मिल गया, तो मैं खोल के दिखा रहा हूँ। उसी कारण ये प्रॉब्लम हो रहा था। और आवाज़ भी ना, भैया एक्सीलेटर दीजिए। ये देखिए हवा जैसे है ना, हवा लीकेज टाइप का भी आवाज़ कर रहा है थोड़ा। और मैं ये खोल के भी दिखा रहा हूँ जो इसका प्रॉब्लम था। तो पाइप का दोनों जी एक क्लैंप है, ये दोनों क्लैंप खोल दिए हैं। अब ये इसको निकाल रहे हैं पाइप को। तो ये जो प्रॉब्लम हो रहा था गाड़ी में, ये जो आवाज़ कर रहा था और स्पीड का भी प्रॉब्लम हो रहा था, क्योंकि एयर यहाँ से ना निकल जा रहा था, तो इसलिए इतना आवाज़ भी कर रहा था। एयर यहाँ से निकल जा रहा था, इसीलिए इंजन का आवाज़ भी चेंज हो गया था। तो यही प्रॉब्लम था मेरे इस गाड़ी में। तो अब ये पाइप को चेंज करेंगे, उसके बाद मेरा जो प्रॉब्लम था ये ठीक हो जाएगा। तो आप लोग मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरे पास जो भी ऐसा प्रॉब्लम वाला गाड़ी आएगा, मैं ऐसे ही वीडियो बना कर अपने चैनल पे डालता रहूँगा। इसका पैप जो कटा हुआ था, पैप नया लगा दिए हैं, देखते तो पूरा नया पैप लगा दिए हैं।
और पाइप को भी क्लीन कर दिया और इसका इंजन ऑयल भी चेंज हुआ है, तो इसीलिए वो मोबिल गिरा हुआ है क्योंकि वहाँ पे मोबिल फिल्टर है। गाड़ी का जो सामान खोले थे पूरा फिट कर दिए हैं, पाइप भी नया लगा दिए हैं। अब जाके इसका टेस्ट ड्राइव लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड, इसमें जो आवाज़ जो हो रहा था, इंजन पूरा स्मूथ हो गया है। इंजन में अब थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं है, तो वही पाइप फटने के कारण इतना आवाज़ हो रहा था। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरे पास जो भी ऐसा प्रॉब्लम वाला गाड़ी आएगा मैं ऐसे ही अपने चैनल पे वीडियो बना कर मैं डालता रहूँगा।